हेलो बच्चों, आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि साउंड ऑफ लेटर्स, मतलब कि जो इंग्लिश में ये अल्फाबेट्स हैं इनकी हिंदी में साउंड कैसे निकलता है, आवाज कैसे आती है। ठीक है बच्चों, चलिए देखिए मेरे साथ और मेरे साथ बोलेंगे। जिस तरह मैं बोलूंगी आपको वैसे बोलना भी है आपको। ठीक है बच्चों, चलिए करते हैं। देखिए मैंने अपनी कॉपी में मैंने डेट, काम शुरू करने से पहले डेट डाल रखी है। आज है 7, मंथ है 9 और ईयर है 2020। ठीक है बच्चों, देखिए इस फर्स्ट लाइन में मैंने हेडिंग डाल रखी है। इस तरह से आप हेडिंग डाल लेंगे, साउंड ऑफ लेटर्स, इंग्लिश टू हिंदी। ठीक है बच्चों, देखिए बी, क्या लिखा है ये बी। तो बी में किसकी आवाज आ रही है? बी, बी आ रही है ना आवाज, ब की आवाज आ रही है बेटा इसमें। तो हम इसका हिंदी में कैसे लिखेंगे? यहाँ लिख देंगे हम ब, इस तरह से। ठीक है, इसके बाद देखिए क्या लिखा हुआ है। इसके बाद बना हुआ है एफ, फ आ रही है ना, फ की आवाज, फ। तो ये क्या बने यहाँ पे? फ, ऐसे। ठीक है बच्चों, इस तरह से। इसके बाद देखिए नेक्स्ट कौन सा है? इसके बाद है एल, एल ल पे आवाज आई ना बेटा, ल। तो हम इसको यहाँ पे ल लिख देंगे, ल। और इसके बाद क्या लिखा है? जे, जे, ज की आवाज आ रही है ना बेटा, जे। तो ये हो गया ज, हिंदी में साउंड निकल रहा है ज। इसके बाद है सी, सी, स आवाज आ रही है ना, साउंड निकल रहा है, स का साउंड निकल रहा है। तो इसमें स को हम इसको हम क लिखेंगे, तब भी ये गलत नहीं है, क। और ये स भी है, इसको हम स भी लिख सकते हैं और क भी लिख सकते हैं। ठीक है बच्चों, इसके बाद है आर, आर किसका साउंड आया? आर, र का साउंड आया। ठीक है, तो ये हो गया र, इस तरह से ये बन गया र। ठीक है बच्चों, इस तरह से ही आपको बोल के इस तरह से ही आपको ये करना है। ठीक है बच्चों, ओके बाय।